सो दोस्तों नमस्कार, गुड इवनिंग टू एवरीवन। माई सेल्फ यासिर इरकान और मैं स्लीपिस पैलेस का डिस्ट्रीब्यूटर हूँ। और आज आप सभी के बीच में एक और बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही शानदार रिजल्ट लेके आ चुका हूँ। पूरे रिजल्ट से आपको रूबरू कराएंगे। पूरा वीडियो को आप जो है एंड तक एंड से बैठे हुए हैं। तो सबसे पहले अंकल जी, क्या नाम है आपका? परमानंद। परमानंद अंकल जी का नाम है। मैम आपका क्या नाम है? नौपती देवी जी हैं। तो सर आपके घर में क्या प्रॉब्लम चल रही थी? मुझे को गले में को बलगम बनती थी। अच्छा, तो काफी दवाइयाँ खाई, पहले मुझे कोई फर्क नहीं हुआ। नहीं। जब आप हमारे पास आए, जी जी हमें आपको बोला तो आपने दिया पहले जी एक तुलसी और कफ डाल दिया। कफ डाल दिया, उससे मुझे काफी फर्क पड़ा। जी जी जी। तो उसके बाद कभी बलगम वगैरह बनी है? नहीं, बलगम नहीं बनी। जी जी जी। तो उसके अलावा और क्या प्रॉब्लम चल रही थी? और हमारे घर हमारी मिसेस को जी जी 15 साल से जी जी ये लिवर का कोई डिफेक्ट था, लीवर की बहुत प्रॉब्लम तगड़ा। चल रही थी। जी जी। तो मैम क्या प्रॉब्लम चल रही थी जब आपको ये लीवर की प्रॉब्लम सर बता रहे हैं? हाँ, वो गैस एसिडिटी थी, वो उसके साथ बनता था एसिड। जी जी। सब जलन और खाना वगैरह जो खाते थे वो अच्छे से पचता नहीं था। हाँ, वो तकलीफ होती थी। वो दवाइयाँ खाई मैंने, उनसे कोई फर्क नहीं पड़ा। फर्क नहीं। उसके बाद मैंने जो प्रोडक्ट इस्तेमाल किए, जो आपने दिए, उनसे मुझको काफ़ी फ़ायदा हुआ, काफ़ी लाभ हुआ। लेकिन 3-4 महीने इस्तेमाल करने के बाद अब मैं काफ़ी ठीक हूँ। काफी ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि कितना ही बेहतरीन, कितना ही शानदार रिजल्ट आ चुका है जो हमारे स्लीपिस पैलेस के प्रोडक्ट इन्होंने यूज किए हैं। मैम को लगभग पिछले 15 सालों की गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम यानी कि लीवर की प्रॉब्लम चल रही थी। और भी काफी सारी प्रॉब्लम थी, पेट में दर्द रहता था, खाना पचता नहीं था, अपना जलन वगैरह पड़ती थी। काफी अच्छा रिजल्ट आया। तो लगभग आज आपकी जो प्रॉब्लम थी लीवर से जुड़ी हुई, कितने % तक आज आप ठीक हो चुके हैं? 70-80% ठीक है। 70 से 80% रिजल्ट आ चुका है, जो लगभग पिछले 15 सालों से इनको लगातार मेडिसिन खाने से जो रिजल्ट नहीं मिल पा रहा था, हमारे कुछ प्रोडक्ट यूज करने से आज लगभग 3 से 3.5 महीने का कोर्स करने के बाद आज वो रिजल्ट इनको मिल चुका है। तो बाकी के जो लोग हैं जो आपको इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे, तो आप उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे कि ये चीजें यूज करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए? बहुत अच्छे प्रोडक्ट हैं, ये इस्तेमाल करने से बहुत फायदा मिलता है। ये आयुर्वेदिक दवाई यूज करने से इंसान की आयु बढ़ती है, बिल्कुल सही बात। बीमारियों को खत्म करती है। जी जी बिल्कुल। तो पहले टाइम जब ये चीजें आपको किसी ने बताई थी तो आपको भरोसा हो रहा था? पहले नहीं, कोई भरोसा नहीं हो रहा था। तो इसी तरीके से भरोसा फर्स्ट टाइम किसी को नहीं होता है। अगर आप भी इस वीडियो के माध्यम से इस रिजल्ट को देख रहे हैं, तो फर्स्ट टाइम आपको भी भरोसा करना पड़ेगा, इन प्रोडक्ट को यूज करना पड़ेगा। जिस तरीके से आज इनके घर में रिजल्ट आया है, एक नहीं 2 रिजल्ट आए, इसी तरीके से आपके घर में भी रिजल्ट आ सकते हैं। तो बाकी थैंक यू, विश यू ऑल द बेस्ट एंड गो डायमंड। आप एक बार भरोसा करके इस प्रोडक्ट को यूज करिए। थैंक यू सो मच।